बेटे सही लगता है तुम इस शहर में नए आए हो बरखुदार, वरना तुम्हें मालूम नहीं इसकी सजा तुम्हें शेर खान 35 कप चाय पिलाने के रूप में ही देता। बरखुदार, हमारे यहाँ चिकन पहना भी जाता है और चिकन खाया भी जाता है बरखुदार। Na tutalvarukin hasi और नगोली के बाद शारसी ना तुtalvarukin hasi और नगोली के बाद शारसी बंदा देता है तो सिर्फ और सिर्फ परवरदिगार से। ना तुtalvarukin hasi और नगोली के बाद शारसी बंदा देता है तो सिर्फ और सिर्फ परवरदिगार से। ओ प्यार से लोग मुझे अक्षय कुमार बोलते। जो मैं बोलता हूँ वो करता हूँ, और जो नहीं बोलता उसे डिप्लेटली करता हूँ। आओ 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 आए हाय आ धक्क चिक्की ओए धक्क चिक्की धक्क चिक्की आए हाय तन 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 रा आओ आओ आए हाय। अबे ओए, मैं उस हरामी बाप का औलाद हूँ जिसके छुरे पे जब तक खून न लगा हो ओ हरामी कहलाता नहीं। ओ मैं नंदू आ सबका बंधु। ओ ओ माँ कसम, हम शंकर बोल रहा हूँ। ओ अपना लाइफ टाइम फिल्म में जब सब सही जा रहा हो तो कोई न कोई आके कुछ न कुछ गड़बड़ कर देता है। ओ मैं मिथुन बोल रहा हूँ, हमरा नाम शंकर है। ओ जिंदगी मेरा गाना, मैं उसी का दीवाना, बोले तो शंकर दादा। अब ओए पंगा लिया तो मिट्टी में मिला दूंगा। जिंदगी मेरा गाना, मैं उसी का दीवाना, आई एम डिस्को डांसर। छोटे छोटे बच्चे बिस्कुट बेच लाया बच्चे के वास्ते और बीबी के वास्ते। दोबारा इधर पेट में भी लाइक आऊंगा। बाबा मेरे को माफ कर दे, मैं जल्दी में फिल्म में एक्टिंग करता रे बाबा मेरे को। हेलो हाय दोस्तों, मैं वेद प्रकाश गोस्वामी फिल्म के एक्टरों का थोड़ा बहुत मिमिक्री किया हूँ। मेरे दोस्त, इसे लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। आपके लिए मैं ऐसा ऐसा प्रोग्राम लाता रहूँगा मेरे दोस्त। तो इसमें छोटी बड़ी जो भी त्रुटि हो गई हो उसे माफ़ करना, अपना छोटा भाई समझ के मेरे दोस्त। यही आपसे निवेदन है, मुझे बढ़ाने का कष्ट कीजिए, लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे दोस्त। मैं आपका सदा सदा एहसानमंद रहूँगा। आप सभी दोस्तों का बहुत बड़ा कृपा होगा आप लोगों का मुझ पर, जो आप मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करके इस छोटे से भाई को आगे बढ़ाते हैं। यही आप लोगों से निवेदन है, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, मेरे चैनल को बढ़ाइए, मुझे बढ़ाइए दोस्त।